अप गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। सो आज हम ये पुल कर रहे हैं ये 3 पोकेमॉन कार्ड्स। तो ये मेरी पहली कार्ड ओपनिंग वीडियो है, तो आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर। सो आप लोग मुझे बताओ कि अगर इसमें से कोई अच्छा पुल निकले तो कैसा रहेगा। सो गाइस, ये रहा हमारा पहला पैक। 1 2 3। So, हमारा पहला पोल है लाटियोस शेमन वाइट। क्यों ना, ओ भाई ये बहुत रेयर कार्ड है गाइस। क्राउड ऑन दोबारा शेमन। आर यू किडिंग ऑन मी? दोबारा शेमन। मेगा लाटियोस और माय बेस्ट कार्ड एवर चार्जर बॉयज। सो गाइस, एक विचित्र आत्मा आई है पोकेमॉन कार्ड ओपन करने, जो कि मेरी बहन है। भाई ये क्या बोला है? एक सेकेंड गाइस। ओके यार अभी तक ठीक है। तो पोल होगा पहला कार्ड गाइस। ओ भाई शाइनी मेगा। सेकंड कार्ड है गाइस। ओके, मतलब नॉट द बेस्ट बट ओके। ये वैसे कॉस्मिक इक्लिप्स। ओके not that good because we have get this. We have also get this, bro. We have so many cards. We have also this one. What is this? This kind of a hike. I don't know, like it's nice. I've never. We have not. हमारे पास ये वाला कार्ड नहीं है। हमें मिला है हमारे हमारे पास ये कार्ड नहीं है गाइस। ये नहीं है, ये वाला है हमारे पास। लास्ट कार्ड गाइस वही मिल चुका है गाइस। सेकंड पैक खोलते हैं अब हम गाइस। सेकंड पैक हमने ये खोला, थर्ड पैक ये वाला खोलने जा रही है। इट्स विल बी अ लेजेंडरी पैक। गाइस वेट गाइस, देखो मैंने आगे के 3 कार्ड लिए और पीछे रख दिए, ठीक है गाइस। अब देखते हैं पहला कार्ड कैसा है। वी हैव काइंड ऑफ आई डोंट थिंक दैट वी हैव दिस कार्ड। क्लोरिया ये तो बहुत रेयर है। आई डोंट नो वी हैव और नॉट। आई थिंक आई हैव सीन दिस कार्ड एनीवे बट आई डोंट नो वी हैव और नॉट। वी हैव दिस स्टुपिडिटी। आई डोंट नो दिस आल्सो हैव बकवास। ये नहीं है, नॉट दिस वन है। मैंने कभी नहीं देखा। ये भी है, ये है तो है। मैं नंबर से पता लगा लेती हूँ गाइस। ठीक है, ये भी है हमारे पास। लास्ट कार्ड गाइस लेजेंडरी जो है, ये भी है गाइस। नॉट अ गुड पॉइंट, लेकिन अगर आप कमेंट करेंगे तो हम नई वीडियो लाएंगे पोकेमॉन कार्ड। तो मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो के। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अलविदा, शुभारंभ, बाय।